अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज आपको दुबई वाटर कैनाल की सैर करवाएंगे और दुबई वाटर कैनाल से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स और फिगर्स आपके साथ शेयर करेंगे। और इसी तरह से आप यहाँ पे कैसे पहुँच सकते हैं और यहाँ पे जो फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं उसके बारे में बताएंगे। सबसे पहले तो इसके फैक्ट्स और फिगर्स की बात करते हैं। दुबई वाटर कैनाल जो है ये तकरीबन 3.2 किलोमीटर्स इसकी जो है लंबाई है। और कैनाल जो है इसकी जो विड्थ है ये तकरीबन 80 मीटर से लेकर 120 मीटर के दरमियान है और ये तकरीबन 6 मीटर इसकी गहराई है। टाइमिंग की अगर बात करें तो यहाँ पे टाइमिंग आप कभी भी आ सकते हैं, लेकिन जो वाटर कैनाल वाटरफॉल है जो आप अभी देख रहे हैं इसकी टाइमिंग जो है ये तकरीबन 8 बजे से 10 बजे के दरमियान, यानी रात में 8 से 10 बजे के दरमियान ये वाटरफॉल जो है वो आपको देखने को मिलेगा। इसका जो वाटर फ्रंट लेंथ है, जिस तरह से मैंने कहा कि इसका साइज़ तकरीबन ये 3.2 किलोमीटर है, तो इसका मतलब है वाटर फ्रंट इसका डबल हो जाएगा, यानी 6.4 हो जाएगा। और इसी तरह से जो है यहाँ पे आपको वॉकिंग के लिए साइकिलिंग के ट्रैक्स जो हैं मिलेंगे और बैठने के लिए काफ़ी एरिया आपको यहाँ पे बेंचेस वगैरह मिलेंगे, ग्रीनरी वगैरह। और इस पे जो कॉस्ट आई थी वो तकरीबन 2.7 बिलियन दरहम इसकी कॉस्ट आई है। और ये वाटर कैनाल जो है शेख ज़ायद रोड है, अभी देख रहे हैं शेख ज़ायद रोड के नीचे हम जा रहे हैं, ऊपर शेख ज़ायद रोड है और इसके साथ ही मेट्रो ट्रैक है। ये अब देखें ये जो वाटरफॉल है ये जैसे ही वहाँ से कोई किश्ती वगैरह या फिर इस तरह का अबरा जो छोटी किश्ती आती है तो इसमें सेंसर्स लगे हैं। वो जो वाटरफॉल है ये आबशार ये ख़ुद ही बंद हो जाता है और फिर उसके गुज़रने के बाद जो है वो ओपन हो जाता है। दुबई वाटर कैनाल जो है ये डेरा क्रीक का एक्सटेंशन ही है, यानी डेरा क्रीक जिसे खोर दुबई भी कहते हैं, जिसकी मैंने वीडियो भी बनाई है, चैनल पे है। वहाँ से ये स्टार्ट है और फिर होता हुआ ये दुबई फेस्टिवल सिटी और फिर बिज़नेस वे और इसी तरह से अलवसल एरिया जो है और जुमेरा से गुज़रते हुए ये फिर समंदर से जो है मिलता है। और इसकी ट्रांसपोर्टेशन मोड की बात करें तो यहाँ पे आपको याच और इसी तरह से जो अबरा है छोटी किश्ती या फिर डो क्रूज़ आप ले सकते हैं। आरटीए जो रोड एंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है दुबई में, उनके भी बोट्स हैं, आप उनकी टाइमिंग चेक करके और उनके जो फेयर्स हैं आप चेक करके गूगल पे देख सकते हैं। लेकिन ये लोकेशन जो है काफ़ी अच्छी लोकेशन है। अगर आपको लंबा वॉक करना पसंद है तो आपके लिए ये बहुत अच्छी लोकेशन है, क्योंकि यहाँ पे जो वॉकिंग ट्रैक है वो तकरीबन 7 किलोमीटर लॉन्ग है। यानी अगर आप एक साइड से स्टार्ट करें वॉक 3.2 किलोमीटर, इसी तरह से फिर आप दूसरे साइड जो है ब्रिज क्रॉस करके जाएंगे तो आपको 3.2 किलोमीटर और आपको वॉक जब आप करेंगे तो तकरीबन ये 7 किलोमीटर के आसपास बनता है। ये अब देखें ये अभी एक किश्ती जा रही है, ये सेंसर्स की वजह से जो है जो वाटरफॉल या आबशार है वो स्टॉप हो गई है। अब इसके गुज़रने के बाद ही दोबारा जो है ये जो वाटरफॉल है वो फिर स्टार्ट हो जाएगी। तो लोकेशन की मैं बात कर रहा था, यहाँ से अगर आप मेट्रो के थ्रू आना चाहें तो आप बिज़नेस पे मेट्रो स्टेशन पे उतर जाएं। वहाँ से तकरीबन आपको यहाँ तक आने में वॉकिंग डिस्टेंस जो है वो 10 मिनट का पड़ेगा। ये अब देखें वॉकिंग ट्रैक्स बने हैं, वो सामने बुर्ज खलीफा और ये मेट्रो स्टेशन आगे बिज़नेस में मेट्रो स्टेशन। ये देखिए यहाँ पे आप वाटरफॉल जो है उसका दूसरा एरिया, यानी जो मेट्रो लाइन साइड पे वहाँ पे आप देखें ये किश्ती गुज़रने के बाद जो है ये इसके सेंसर्स ये आप देखें ऑटोमेटिकली ये ऑन होता है जैसे ही किश्ती आती है
तो ये वाटरफॉल जो है वो बंद हो जाता है। ये मेट्रो लाइन, उसके साथ ही ये शेख ज़ायद रोड का ब्रिज। आप शेख ज़ायद रोड ऊपर भी जा सकते हैं, वहाँ पे इसके साथ ही कैनाल के साथ ही लिफ्ट भी है, तो आप और या सीढ़ियाँ भी हैं, आप ऊपर जाके शेख ज़ायद रोड के नज़ारे भी देख सकते हैं। दुबई वाटर कैनाल जो है काफ़ी अच्छी जगह है, और यहाँ पे अगर आप आते हैं, ये जो वाटरफॉल्स का साउंड है ये काफ़ी रिलैक्सिंग है। मेरा एक और चैनल है सूथिंग रिलैक्सेशन, वहाँ पे मैंने तकरीबन 40 मिनट की वीडियो ये वाटरफॉल्स की वहाँ पे मैं अपलोड की है मैंने, बग़ैर किसी कमेंट्री के। और भी वीडियोज़ हैं रिलैक्सेशन से रिलेटेड, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप उस चैनल को भी चेक करें। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। हमें अपनी दुआ में याद रखें, अपना और अपने दोस्तों का ख्याल रखें। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अल्लाह हाफ़िज़।
আমরা আমি